Hello class, welcome back. Welcome back to your computer class. Okay kids, so today we have to study about this Microsoft PowerPoint, and we have started doing this in the last class. So today I'm going to first of all I'm going to show you how to insert picture. Okay, though we have discussed this in the last class also, but today also I'm going to show you that how you will insert a picture in Microsoft PowerPoint. ठीक है, तो या लेट्स स्टार्ट डूइंग दैट. ठीक है, सो कैन वी ओके नाउ. ओके, सो टू ऐड पिक्चर, सपोज आई वांट टू ऐड पिक्चर इन दिस स्लाइड. ओके, या सपोज आई वांट टू ऐड पिक्चर, सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम मेकिंग द स्पेस. ठीक है, आई एम मेकिंग द स्पेस बाय ड्रैगिंग. देखो स्लाइड को हम बड़ा छोटा कर सकते हैं बाय ड्रैगिंग इट. So I'm doing that, ठीक है, and I want to make a what? I want to add a picture here, ठीक है. Now, what I want to do? I want to insert a picture. Okay, so one thing that you have to keep in mind. Let me add few more slides here, ठीक है, so that I can show you various things today, ठीक है. मैं कुछ और blank slides add कर लूँ ताकि मैं आपको ज़्यादा चीज़ें दिखा पाऊँ. Now, so what we have to do? I have to show you some more things. So okay fine, so here I have taken the three slides, and as you can see, before moving toward the pictures, you can see here I am getting the designer slide, hai na, and look how beautifully, how nicely they are colored, theek hai, and how nicely they will present our information. ठीक है, कितने अच्छे से यहाँ पे जो कलर पैटर्न इन्होंने यूज किया, जो बाय डिफॉल्ट, मतलब ये जो ग्रेडियंट्स हैं यहाँ पे हमें नहीं क्रिएट करने, ये ऑटोमेटिकली वर्ड पे क्रिएट किए गए हैं. तो ये कितना ब्यूटीफुल लुक हमें ये यहाँ पे दे रहे हैं, है ना. ये पिक्चर्स जो यहाँ पे हैं ये हमें कितना ब्यूटीफुल लुक्स दे रहे हैं. सो दिस यू हैव वी हैव टू डू टूडे. वी विल एड पिक्चर्स. ठीक है, okay, so we are going to add picture. Now suppose, now why do we add picture in our PowerPoint presentation? The important question is that, why do we add picture? What is the importance of adding picture? Picture add karne se kya hota hai? See, when you add picture, as you know, a picture represents thousands of words. Okay, so a picture represents thousands of words. Matlab one word se jyada. वन वर्ड से ज्यादा पिक्चर उसके बारे में बताएगा. चलो फॉर एग्जाम्पल, अगर हम बात करें ताजमहल की ब्यूटी की, तो अगर मैं आपसे बात करूं कि ताजमहल इज सो ब्यूटीफुल, इट इज सो यू नो, इट इज सो वेल पॉलिश्ड, इसको ये इतना खूबसूरत है, उसके आगे रिवर है, और ब्ला ब्ला ब्ला, लॉट्स ऑफ थिंग आई कैन टेल यू, बट वहां पे पिक्चर की मतलब आपको वर्ड्स में डिस्क्राइब करना, एंड देन अगेन अगर मैं उसको पिक्चर में डिस्क्राइब करूं, तो पिक्चर में व्हाट विल हैपन, ताजमहल को देखते ही यू विल गेट टू नो कि हाउ ब्यूटीफुल दैट मॉन्यूमेंट इज. ठीक है, सो दिस इज व्हाई वी ऐड पिक्चर इन अवर प्रेजेंटेशन. नाउ टू ऐड पिक्चर वी विल गो ऑन इंसर्ट. ठीक है, इंसर्ट में गए, पिक्चर्स में गए, एंड पिक्चर्स में हम ऑनलाइन पिक्चर लेंगे, बिंग पिक्चर्स से हम पिक्चर्स लेंगे. ठीक है, तो बिंग पिक्चर्स पे जाके सपोज मैंने सर्च किया, बिंग पिक्चर्स पे जाके मैंने यहाँ पे सर्च किया ताजमहल, और आई कैन सर्च से ब्रह्मपुत्र. ठीक है, मैंने ब्रह्मपुत्र सर्च किया. Now see, Brahmaputra is a great mighty river of India, and see, when I say Brahmaputra, देखो Brahmaputra के कितनी सारी images हमारे सामने आ गई, and I can choose the best one. I can choose the best, any of the best images of the Brahmaputra. This river is so mighty. Now, suppose I want to choose, I don't want to choose Brahmaputra. But I want to choose, you say, okay, let's see,
Now see, if suppose you want to add a picture of, say, Donald Duck. I most of the time I use Donald Duck because personally Donald Duck is my favorite. So, ठीक है, if I'm using the Donald Duck, ठीक है, now lots of funny images of Donald Duck is here. So I can use any of the following, है ना, कोई भी इनमें से I can choose. ठीक है, तो मैं इनमें से कोई भी चूज कर सकती हूँ. So I'll choose this one. I like this picture. So I'll choose this one. And see what happened. In a while, this picture. Okay, this picture is. Yeah, this picture is what I can. This picture is, I guess, copyrighted. So instead of adding this, I will add some other picture. Okay, let me delete this because this picture, I think this picture is copyrighted. Okay, so they are taking time. Now, let's see. Now I want to add a picture, so I will click on the insert tab. Okay. Yeah, I will click on the insert tab, then I will click on the pictures. And okay, I will choose the Donald Ducks only. ठीक है, वो वाली पिक्चर जो थी वो कॉपी राइटेड थी, तो उसको हम यूज नहीं कर सकते. कॉपी राइटेड इमेज जो होती है वो लाइसेंस्ड होती है, उनको हम यूज नहीं कर सकते. तो लेट मी सी, लेट मी चेक सम अदर इमेजेस जो कि मैं यूज करूँ और जो कि कॉपी राइटेड ना हो. सो इफ आई यूज दिस वन, सी व्हाट हैपन, इज दिस कॉपी राइटेड टू. ओके, yeah, this image is also copyrighted, but no issue. Let us try using this. Yeah. Okay. So we can drag and we can increase the picture. ठीक है, हम कर सकते हैं. और instead of using the Donald Duck, yeah, let us try adding picture of something else. Yeah, which picture should we try? Yeah, Taj Mahal we can try. Or we can try. ताजमहल. ठीक है, सो हियर इज द ब्यूटिफुल ताजमहल. आई चूज दिस वन. आई होप दिस पिक्चर. ओके, अगेन दिस पिक्चर इज ऑल्सो कॉपी राइटेड, बट नो इशू, वी विल यूज दिस वन. ओके, आई होप सो. लेट मी इंक्रीज द साइज ऑफ द पिक्चर. या हैव इंक्रीज द साइज ऑफ द पिक्चर एंड लेट मी इंक्रीज दिस विथ ऑल्सो. Now see, I have increased. So this is how we, you know, this is how we add picture in our presentation. This is the way how we add picture. Now see how beautiful designer slides are here. How beautiful my presentation will look if I add this one. See, अगर मैं ये वाला लगाऊं, see how beautiful it is looking, isn't it? Yes, it is now more presentable. The beauty of Taj Mahal here is it at its best. So here I can add the text or I can try Wahtaj. Huh? Can I? Yeah, Wahtaj. Or here I will write Taj Mahal. ठीक है, now see how beautiful it is looking. तो designer का देखो कितना benefit है हमें. designer tabs के designer जो इधर हमें slides मिल जा रहे हैं उनकी कितनी ज़्यादा बेनिफिट है मुझे कि मैं यहाँ पे क्या कर सकती हूँ, अपनी इमेज को ब्यूटीफुली डिज़ाइन कर सकती हूँ. आई कैन डिज़ाइन माय इमेज ब्यूटीफुली. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने ताजमहल की पिक्चर लगाई. सपोज आई वांट टू प्रिपेयर अ प्रेजेंटेशन अबाउट ताजमहल. आई वांट टू प्रिपेयर अ प्रेजेंटेशन अबाउट द ताजमहल ओनली. ठीक है, तो यहाँ पे इस तरह करके मैं क्या कर सकती हूँ, ताजमहल से रिलेटेड पिक्चर आई कैन ऐड. So here I have added the Taj Mahal picture with a designer slide. Now I am moving toward the next slide. Suppose I want to add something here also. Let me increase the yeah. Okay. So this time, wait a minute. Now, in this also I want to insert a picture first. Suppose if I want to add the picture of seven wonders of the world. So I have first used Taj Mahal. Now next I am going to use the
ग्रेट वॉल ऑफ चाइना. ओके ओके नाउ सी, सो मैम इज गोइंग टू शो यू हाउ यू कैन चेंज, हाउ यू कैन ऐड अ पिक्चर या ठीक है. वी विल स्टार्ट विद पिक्चर. तो मैम इज गोइंग टू शो यू हाउ यू कैन ऐड द पिक्चर इन द मैम इज गोइंग टू शो यू हाउ यू कैन ऐड द पिक्चर हियर. ठीक है. नाउ सी, तो हमें पिक्चर क्या करनी है, हमें पिक्चर इंसर्ट करनी है. नाउ टू इंसर्ट पिक्चर गो टू इंसर्ट एंड सी देयर आर टू ऑप्शन पिक्चर. ओके देयर आर टू ऑप्शन पिक्चर और यू कैन क्लिक ऑन बिंग पिक्चर. सो वंस यू विल क्लिक ऑन बिंग पिक्चर ना, बिंग पिक्चर मीन्स वॉट, वेट लेट मी एक्सप्लेन यू वंस अगेन. वर्ड आपको टू टाइप से पिक्चर इंसर्ट करने का ऑप्शन देता है. फर्स्ट इज जस्ट नॉर्मल पिक्चर एंड द अदर वन इज वॉट बिंग पिक्चर, पिक्चर्स एंड बिंग पिक्चर. नाउ डिफरेंस क्या है पिक्चर एंड बिंग पिक्चर में, ठीक है, पिक्चर्स एंड बिंग पिक्चर में डिफरेंस क्या है. डिफरेंस ये है कि पिक्चर यहाँ ये आपके लैपटॉप में जितनी पिक्चर सेव है वहां से ये पिक्चर पिक करेगा. ठीक है, ये आपके लैपटॉप में जितने भी आपके लैपटॉप में फोल्डर है जितनी भी पिक्चर सेव है वहां से पिक्चर पिक करेगा. और बिंग पिक्चर क्या करेगा, सब जो भी पिक्चर पिक करेगा वो ऑनलाइन पिक्चर पिक करेगा. ठीक है, बिंग क्या करेगा, पिक्चर कहाँ से क्लिक करेगा, ऑनलाइन पिक्चर क्लिक करेगा. यू गॉट इट. ओके ओके फाइन. नाउ मूविंग अहेड, अब आगे चलते हैं हम. ठीक है, सो हियर वी आर गोइंग टू सी बिंग पिक्चर. ठीक है, हम लोग कौन सी पिक्चर ट्राई करने जा रहे हैं, वी आर गोइंग टू ट्राई द बिंग पिक्चर. नाउ सी, I will click on the Bing picture because I want to download some picture from net. And later I will show you how you can add picture from your desktop also. So see, yahan here I can search. So here I will search Himalaya. See how beautiful pictures are there on our screen. ठीक है, कितनी beautiful picture हमारी screen पे आ गई है ना हिमालय. ओके ओके सी पिक्चर्स ऑफ हिमालयस आर देयर ना, लॉट्स ऑफ पिक्चर्स ऑफ हिमालय आर हियर. नाउ व्हाट वी कैन डू, वी कैन चूज एनी ऑफ द पिक्चर दैट वी लाइक. ठीक है, कोई भी पिक्चर जो हमें पसंद आए वो हम यहाँ से चूज कर सकते हैं. तो सपोज इफ आई चूज दिस वन, दिस वन इज गुड. ओके एंड इंसर्ट. So in a while, picture will get inserted here. Okay, now this is how you can insert picture in your document. Document में picture आप इस तरह से क्या कर सकते हो, आप picture इस तरह से अपने document में insert कर सकते हो. Now the picture is inserted here. As you can see, हमारे screen पे picture आपको दिख रही होगी. ठीक है, now you can change its size also. आप size भी क्या कर सकते हो, इसकी इनहेंस कर सकते हो. देखो पिक्चर व्हेन यू विल ऐड पिक्चर, ठीक है, सो व्हाट इज द बेनिफिट ऑफ एडिंग पिक्चर. सी रुको, लेट मी डू समथिंग. नो कलर, नाउ नो अंडरलाइन. ओके नाउ व्हेन यू विल ऐड पिक्चर इन योर डॉक्यूमेंट, सी इट विल इंक्रीज इट्स, यू नो इट विल इट विल मेक इट मोर इन्फॉर्मेटिव. ठीक है, तो अभी हमने देखो यहाँ पे हिमालय की पिक्चर ली और हिमालय के ऊपर टॉपिक लिया और हिमालय की पिक्चर भी हमने यहाँ पे क्या कर दी, इंसर्ट कर दी. नाउ सी अब ये कितना प्यारा हमारा डॉक्यूमेंट कैसा लग रहा है, अच्छा डॉक्यूमेंट लग रहा है ना. अगर हम ये डॉक्यूमेंट सबमिट करते हैं तो सबको समझ में आ जाएगा क्योंकि द टॉपिक इज अबाउट द हिमालय एंड द पिक्चर ऑफ हिमालय इज ऑल्सो इंसर्टेड हियर. सो नॉट ओनली वन, नाउ सपोज इफ आई एड गंगा. नाउ सपोज अगर मुझे अगर अब मुझे गंगा के बारे में कुछ लिखना, ठीक है, रिवर गंगा के बारे में
मुझे कुछ लिखना है, तो वॉट आई हैव टू डू, कुछ लिखना नहीं है. सपोज आई वॉन्ट टू एड द पिक्चर ऑफ गंगा, तो मैंने लगा द गैंगेस, ठीक है, सेलेक्ट किया. क्लिक्ड ऑन द पिक्चर एंड हियर वी आई वॉन्ट टू डाउनलोड पिक्चर फ्रॉम द नेट, सो हियर आई विल सर्च, वॉट आई विल सर्च, रिवर गंगा, रिवर गंगा, ओके, क्लिक एंटर. नाउ दे विल सजेस्ट सम ब्यूटिफुल एग्जाम्पल. सी हाउ ब्यूटिफुल पिक्चर्स आर देयर इन फ्रंट ऑफ अस, है ना, कितने प्यारे पिक्चर्स हैं हमारे सामने अबाउट रिवर गंगा, है ना. ओके, तो आई एम गोइंग टू चूज दिस वन बिकॉज आई थिंक दिस इज पिक्चर ऑफ वाराणसी, है ना, वाराणसी सिचुएटेड एट द बैंक ऑफ रिवर गंगा ना. सी हाउ ब्यूटिफुल दिस पिक्चर इज, ओके, यू गॉट इट, ठीक है. तो यहाँ पे मैम ने क्या किया, यहाँ पे मैम ने अपने डॉक्यूमेंट में हिमालय और गंगा की पिक्चर लगा दी. नाउ इफ आई वॉन्ट टू व्यू इट, नाउ अगर मैं रीडिंग मोड ऑन कर दूँ, सी वॉट हैपेंड, रीडिंग मोड में वॉट हैपेंड, तो दिस इज माई पिक्चर एंड दिस इज ओनली रीडिंग मोड. रीडिंग मोड मीन्स वॉट, आई कैन नॉट एडिट इट. अब मैं इस पिक्चर को क्या नहीं कर सकती, मैम इस पिक्चर को एडिट नहीं कर सकते, अभी रीडिंग मोड ऑन है खाली. मैं खाली इस पिक्चर को क्या कर सकती हूँ, आई कैन ओनली रीड इट, आई कांट एडिट इट, ठीक है. मैं इस पिक्चर को क्या कर सकती हूँ, खाली रीड कर सकती हूँ, मैं इस पिक्चर को एडिट नहीं कर सकती, ठीक है. नाउ ओके, सो हियर वी आर बैक, ठीक है, यहाँ पे हम आ चुके हैं वापस अपने डॉक्यूमेंट में. नाउ वी कैन एडिट इट. नाउ सो हियर यू हैव सीन दैट हाउ यू कैन ऐड पिक्चर्स इन योर डॉक्यूमेंट एंड यू हैव ऑल्सो सीन दैट हाउ यू कैन ऐड पिक्चर्स ऑनलाइन. नाउ वॉट इफ आई वॉन्ट टू ऐड एनी पिक्चर फ्रॉम माई डेस्कटॉप, सपोज इफ आई वॉन्ट टू ऐड एनी पिक्चर फ्रॉम माई डेस्कटॉप, तो आई विल क्लिक ऑन पिक्चर, आई विल गो ऑन, इफ आई, लेट मी सी इफ आई हैव एनी पिक्चर और नॉट, सो आई विल चूज दिस वन, नो दिस वन इज नॉट गुड, ओके फाइन, सो आई हैव टू डाउनलोड सम पिक्चर, ओके, तो आई विल डाउनलोड पिक्चर ऑफ रिवर गंगा ओनली, सी रिवर गंगा एंड देन आई हैव टू यू नो रिवर गंगा की इमेज मुझे सर्च करके देन वॉट रिवर गंगा की इमेज मुझे डाउनलोड करनी होगी एंड मुझे क्या करना होगा उसे, फिर अपने डॉक्यूमेंट में मैं डाल लूंगी उसको, डाउनलोड एंड बीएनएस, ओके. नाउ सो आई विल क्लिक ऑन द पिक्चर, नाउ माई वर्क इज ईजी. नाउ आई विल क्लिक ऑन द डेस्कटॉप एंड वंस आई विल क्लिक ऑन डेस्कटॉप आई विल गेट माई डिजायर्ड पिक्चर एंड आई विल प्रेस इट ऑन ओपन एंड माई पिक्चर विल गेट ओपन ऑन माई स्क्रीन. सो दिस इज हाउ यू कैन ऐड पिक्चर ऑन योर स्क्रीन, ठीक है, दिस इज द वे यू कैन ऐड पिक्चर ऑन योर स्क्रीन, ठीक है, ओके. तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, वर्ड में पिक्चर, मैम ने आपको दोनों तरीके से बताया कि वर्ड में आप पिक्चर ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों तरीके से वर्ड में, मैम ने आपको क्या बताया कि आप अपनी पिक्चर ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से किस तरह से आप यूज वो कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो अपने में इमेज, ठीक है. नाउ नेक्स्ट टॉपिक वी विल सी हाउ वी कैन ऐड सम शेप्स और हाई हाउ वी कैन डिजाइन दिस पिक्चर, हाउ वी कैन ऐड बॉर्डर एंड लॉट्स ऑफ थिंग्स आर देयर, ओके. सो
नेक्स्ट टॉपिक इज दैट ओके नाउ द नेक्स्ट टॉपिक इज दैट हाउ वी कैन ऐड चलो सो मैम इज गोइंग टू ऐड सम पेजेस आई गेस आई विल नीड सम पेजेस नाउ सपोज इफ आई नीड सम पेजेस व्हाट हैपन नॉट नथिंग आई विल क्लिक ऑन इंसर्ट एंड हियर आई वुड लाइक टू ऐड सम शेप्स सी हियर आई एम हैविंग शेप्स ऑप्शन ओके सिंबल एंड इमोजीज सो आई कैन ऐड सिंबल एंड पिक्चर टेबल ठीक है लॉट्स ऑफ थिंग दैट यू कैन एड सो वंस आई विल क्लिक ऑन सिंबल सी लॉट्स ऑफ सिंबल आई एम गेटिंग हियर ठीक है ना जैसे सपोज इफ आई वॉन्ट टू राइट रुपीज 63.78 तो हेयर इट इज 63 रुपीज 78 पैसे ये है हमारे पास ठीक है 63 रुपीज 78 पैसे ठीक है गॉट इट इस तरह से देखो रुपीज का साइन बिकॉज रुपीज का साइन इज नॉट अवेलेबल ऑन माई कीबोर्ड सो इफ आई हैव टू एड इट वॉट कैन आई डू मुझे क्या करना होगा उसके लिए मुझे अपने स्क्रीन पे सिंबल पे जाके ऐसा मैं रुपीज का साइन ऐड कर सकती हूँ ऑल्सो द न्यू फीचर्स ऑल्सो इनेबल्स मी टू एड इमोजीज आई कैन ऑल्सो एड इमोजीज हियर ठीक है आई कैन क्लिक ऑन मोर इमोजीज एंड हियर आई विल गेट अ बंच ऑफ इमोजीज हियर इन माइक्रोसॉफ्ट आई एम गेटिंग अ बंच ऑफ इमोजीज नाउ इफ आई वॉन्ट टू एड इमोजीज सो आई कैन एड इमोजीज ऑल्सो ठीक है हाँ सेम सो वॉट हैपन आई हैव एडेड दिस रुपीज साइन ऑल्सो एंड देन आई हैव एडेड दिस इमोजीज ऑल्सो ऑल दिस विल मेक योर टेक्स्ट अपीयर गुड ठीक है ये सारी चीजें क्या करती हैं आपके पिक्चर को ये सारी चीजें आपके पिक्चर को क्या करती हैं आपके डॉक्यूमेंट को दे ऑल मेक योर डॉक्यूमेंट अपीयर गुड ओके नाउ मूविंग टुवर्ड द नेक्स्ट थिंग नाउ नेक्स्ट थिंग इज दैट आफ्टर एडिंग पिक्चर एंड थिंग्स नेक्स्ट इज एडिंग द पेज नंबर एंड द हेडर फुटर पेज नंबर दीज थिंग्स ओके नाउ Next, I'm going to show you that how you can add pictures. So, I'm going to delete all these things. Okay? I have deleted this to make some space. Okay? Now, ma'am is going to show you that how you can add picture. ठीक है सो आई विल क्लिक ऑन द टेबल सी आई एम गोइंग टू टीच यू हाउ यू कैन ऐड टेबल नाउ व्हाई इट इज इम्पोर्टेंट टू ऐड टेबल इन योर डॉक्यूमेंट सी बाय एडिंग टेबल टेबल ऐड करने से क्या होता है ना जब हम टेबल देखो टेबल से क्या होता है टेबल से हमारे जो डेटा होता है ना वो ज़्यादा अच्छे से इंफॉर्मेटिव हो पाता है वो ज़्यादा अच्छे से कन्वे हो पाता है उसकी इंफॉर्मेशन फॉर एग्जाम्पल देखो जब आपको एग्जाम्स में टाइम टेबल मिलता है तो वो टेबुलर फॉर्म में मिलता है ना वो पैराग्राफ में लिखा हुआ नहीं ना मिलता है व्हाई इट इज सो क्यों एग्जाम में जो आपको एग्जाम्स में जब आपको एग्जाम्स में जब आपको टाइम टेबल मिलता है तो वो क्यों पैराग्राफ में नहीं मिलता वो क्यों आपको टेबुलर फॉर्म में मिलता है नाउ सी इट इज बिकॉज ऐसा इसलिए होता है क्योंकि एग्जाम्स में जब आपको एग्जाम्स में आपको वो टेबलर फॉर्म में इसलिए मिलता है क्योंकि टेबलर फॉर्म इज मोर इन्फॉर्मेटिव टेबलर फॉर्म क्या होता है ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होता है एज कंपेयर टू पैराग्राफ्स या राइटिंग में जो पैराग्राफ या राइटिंग के बजाय जब आपको कोई चीज उसमें मिलती है टेबलर फॉर्म में मिलती है तो वो उसका डेटा ज्यादा अच्छे से कन्वे हो पाता है गॉट इट ओके नाउ नाउ ओके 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 ओके
Okay, so here I'm going to add the table. Now see, table option is available in the insert group. Insert tab में आपको table option, you will get insert tab में table option, ठीक है? Insert में आपको table option मिलेगा. In insert tab, you will get the table option. Also, इंसर्ट टैब में जब आपको टेबल ऑप्शन मिल रहा है तो यहाँ पे यहाँ से आप रोज एंड कॉलम सेलेक्ट करके अपने लिए टेबल इंसर्ट कर सकते हो. नाउ लेट्स सी, नाउ इफ आई वांट टू ऐड टेबल, तो मैंने क्या किया, मैम ने क्या किया, यहाँ पे देखो अब क्या हो गया, हमारे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पे क्या बन गया, यहाँ पे टेबल एक मैम ने बना दिया है ना, मैम ने एक टेबल यहाँ पे स्क्रीन पे हमारे फ्रेम कर दिया. तो दिस इज हाउ यू कैन ऐड टेबल. दिस इज हाउ यू कैन ऐड टेबल और थिंग्स. नाउ हाउ वी कैन एंटर टेक्स्ट इन द टेबल, वेरी सिंपल. सपोज दिस इज सीरियल नंबर. नाउ नेक्स्ट आई हैव टू ऐड नेम. Next class and next say section. ठीक है, तो this is how you can add the information here. 1, 2, 3. See, adding table to your document will make it more informative. Now if I'm adding the name, say Rumi. ठीक है, I have added the name of Rumi. कबीर एंड लेट्स ऐड वन मोर नेम, रूमी कबीर एंड फैज. ठीक है, थ्री नेम्स आई हैव एडेड एंड नाउ आई हैव टू ऐड द क्लास. सो थर्ड बी. व्हाई आई एम एडिंग ए बी हियर, आई एम ऑलरेडी हैविंग अ सेक्शन ऑप्शन. सो क्लास थ्री के ही ये तीनों बच्चे हैं. ठीक है, और लेट्स सी लास्ट वाला बच्चा क्लास फोर का है. सिंपल. Now B C A. Now this see this information is यहाँ पे मैंने क्या किया, table form में दिया. अब table form में देने से क्या हुआ, जो information है वो क्या है, ज्यादा properly आपको समझ में आ रही है. How come? इसलिए क्योंकि यहाँ पे आपको एकदम अच्छे से यहाँ पे आपको दिख रहा है कि अगर एक मैं किसी बच्चे की नाम लूँ, if I'm talking about Rumi, so Rumi is in class 3 and She is what? She is in section A. ठीक है, ये मैंने बोला. Now इतनी चीज हुई. कबीर is in class 3 and is in section C. Faiz is in class 4 and section B. ओके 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 अच्छा ठीक है. तो यहाँ पे हमने देखा कि किस तरह से हम एक टेबल भी बना सकते हैं. तो आज की क्लास में हमने देखा कुछ एक्स्ट्रा चीजें जो कि हमारी बुक में नहीं थी, बट वो चीजें हमने देखी, लाइक हाउ वी कैन ऐड द पिक्चर और हाउ वी कैन ऐड द टेबल, देन हाउ वी कैन ऐड पिक्चर फ्रॉम अवर लैपटॉप और डेस्कटॉप. सो दीज थिंग्स वी हैव सीन. ओके ठीक है. नाउ सी व्हाट इज द नेक्स्ट टॉपिक. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज वी हैव डन दिस ऑल, चेंजिंग द कलर एंड ऑल. नाउ नेक्स्ट इज सेविंग अ डॉक्यूमेंट एंड आफ्टर दैट ओपनिंग अ सेव डॉक्यूमेंट. ओके, टू टॉपिक्स आर रिमेनिंग, दैट इज सेविंग अ डॉक्यूमेंट एंड ओपनिंग अ डॉक्यूमेंट. ओपनिंग अ सेव डॉक्यूमेंट मींस दैट यू हैव ऑलरेडी सेव द डॉक्यूमेंट. Now, opening a document, you have already saved that document and now you want to open that, ठीक है? तो this is this all topic and then closing a document. These all topic we are leaving for the next class and in the next class we will also do the question answer and these thing, ठीक है? In the next class we will also do the question answer and the rest of the thing. So I'll meet you in the next class.